कांग्रेस पार्टी राष्ट्र नायकुलु కందిశనో శ్రీడి సమక్షంలో భారీ సంఖ్యలో యువకులు కాంగ్రెస్ పార్టీలో చేరారు. ప్రజాసేవా భవనంలో పట్టణంలోని 16వ వార్డు కుర్షీద్ నగర్ నుంచి షేక్ షలీం ఆధ్వర్యంలో పలువురు యువకులు కాంగ్రెస్ పార్టీ తీర్థం పుచ్చుకున్నారు. వారికి కందిశనో శ్రీడి కండువాలు కప్పి పార్టీలోకి సాదరంగా ఆహ్వానించారు. ఈ సందర్భంగా కందిశనో శ్రీడి మాట్లాడుతూ తెలంగాణలో అధికారమే లక్ష్యంగా కార్యకర్తలు క్షేత్రస్థాయిలో సైనికుల్లా పనిచేయాలని అన్నారు. దశాబ్దాలుగా పాతుకుపోయిన ప్రజల అభివృద్ధి సంక్షేమాన్ని విస్మరించిన స్థానిక ఎమ్మెల్యే జోగురామను ఓడగొట్టి ఇంట్లో కూర్చోబెట్టాలన్నారు. కాంగ్రెస్ పార్టీతోనే అభివృద్ధి సాధ్యమని పార్టీ గెలుపు కోసం కార్యకర్తలు శక్తివంచన లేకుండా కృషి చేయాలని పిలుపునిచ్చారు. కాంగ్రెస్ పార్టీలో చేరినటువంటి శుభ సందర్భంలో వారందరికీ పూర్వపూర్వకంగా కందిశనో శ్రీనివాసరెడ్డి గారి తరపున కాంగ్రెస్ పార్టీ తరపున నమస్సుమాలు తెలియజేస్తూ ఉస్మాన్ గారి సోదరుడు ఒక దమ్ము ధైర్యం ఉన్న నాయకుడు వచ్చిందనే ఉద్దేశంతో ఈయన పెద్ద ఎత్తున బొక్కల గుడిలో 300 మంది కాంగ్రెస్ పార్టీ అవారించవలసింది. కంది శ్రీనివాస రెడ్డి గారిని కోరుతామన్నా సోదరుడు గులాబ్ గారిని అవారించవలసిందిగా కోరుతామన్నా మమ్మల్ బబ్లు గారిని మమ్మల్ బబ్లు గారు కూడా మమ్మల్ శ్రీనివాస రెడ్డి గారు ఆ పార్టీలో అవారించవలసిందిగా కోరుతామన్నా సోయన్ గారిని గారిని కూడా పార్టీలోకి అవారించవలసిందిగా కోరుతామన్నా సోదరుడు అసద్ గారిని కూడా కాంగ్రెస్ పార్టీలో అవారించవలసిందిగా కంది శ్రీనివాస రెడ్డి గారిని కోరుతా ఉన్నా. షేక్ ఇమ్రాన్ గారిని కూడా సోదరుడు కంది శ్రీనివాస రెడ్డి గారు పార్టీలోకి అవారించవలసిందిగా కోరుతా ఉన్నా. షైబాస్ గారిని కూడా కంది శ్రీనివాస రెడ్డి గారు పార్టీలోకి అవారించవలసిందిగా కోరుతా ఉన్నా. కామిల్ గారిని కూడా పార్టీలోకి అవారించవలసిందిగా శ్రీనివాస రెడ్డి గారిని కోరుతా ఉన్నా. దానిష్ గారిని కూడా పార్టీలోకి అవారించవలసిందిగా శ్రీనివాస రెడ్డి గారిని కోరుతున్నా. రఘు గారిని కూడా పార్టీలోకి అవారించవలసిందిగా శ్రీనివాస రెడ్డి గారిని కోరుతా ఉన్నా. ఫిర్దోస్ గారిని కూడా కాంగ్రెస్ పార్టీలోకి కంది శ్రీనివాస రెడ్డి గారిని అవారించవలసిందిగా కోరుతా ఉన్నా. రాహుల్ గాంధీ గారి నాయకత్వం రేవంత్ రెడ్డి గారి నాయకత్వం కంది సీనన్న గారి నాయకత్వం కాంగ్రెస్ పార్టీ తెలంగాణ ఇచ్చినటువంటి సోనియా గాంధీ గారి నాయకత్వం కంది శ్రీనివాస రెడ్డి కాంగ్రెస్ పార్టీ సలీం భాయ్ బహుత్ బహుత్ వెల్కమ్ బహుత్ భాయ్ బహుత్ బడియా कांग्रेस में आ चुके हैं और इनका सपोर्ट करना चाहिए और हम अभी तक कोई लीडरशिप में घूमे नहीं और कंडी सिंह साहब के साथ हम दम लगा के चलेंगे. जय कांग्रेस जय कांग्रेस जय कांग्रेस कंडी सिंह साहब के नायकत्व में कंडी सिंह साहब नायकत्व में तो कंडी नायक
फर्स्ट टाइम में बोलने को मिले और नेक्स्ट टाइम तुम्हारे मैं ऐसे ऐसे जवाब दूंगा इनके के बारे में जो तो हिम्मत हमारे साथ लगा रहे और इनके साथ हम दम लगा के साथ दीजिए और कमिश्नर साहब हमारे साथ हिम्मत हमारे कभी भी हम फोन करेंगे तो हमारे साथ आना चाहिए और कभी भी हम कॉल करेंगे रात को भी फोन उठाना चाहिए। हार्दिक स्वागत करता हूं कांग्रेस पार्टी में, सबको आपका स्वागत। कांग्रेस पार्टी जब सत्ता में था तब मैनार्टियों का भलाई के लिए, आदिलाबाद के भलाई के लिए बहुत कुछ किया। इधर मैनार्टियों को 4% रिजर्वेशन किया और मैनार्टियों के लिए लोना, हमारा जब कांग्रेस पार्टी हुकूमत में था आदिलाबाद के जनता के लिए सब कुछ किया। आदिलाबाद में 20,000 से ज़्यादा प्लाटा गरीबों को, पिछड़े हुए एससी एसटी बीसी माइनॉरिटीयों को दिए वाले पार्टी कांग्रेस पार्टी। ऐसा कांग्रेस पार्टी को सब एससी एसटी बीसी और माइनॉरिटी भाइयों को मैं एक ही बात बोलने चाहता है कि कांग्रेस पार्टी का हाथ गरीबों का साथ। कांग्रेस पार्टी आदिलाबाद में जब सत्ता में था बहुत कुछ किया और रिप्स दवाखाना बनाया, माइनॉरिटियों को लोन्स दिलवाया और एससी एसटी बीसी लोगों को लोन्स दिलवाया। कांग्रेस पार्टी जब सत्ता में था सातनाला प्रोजेक्ट बनाया, लक्ष्मीपुर रिजर्वायर बनाया, रिम्स हॉस्पिटल बनाया, मत्तड़ी वागू प्रोजेक्ट बनाया और सोनखास प्रोजेक्ट बनाया। आदिलाबाद में रोडा नालिया सब डेवलपमेंट जब कांग्रेस पार्टी में सत्ता में था, हुकूमत में था, तब ये पूरा काम किया। ये बीआरएस का बीआरएस टीआरएस एक नंबर के चोर जोगू रामन्ना आदिलाबाद को सत्यानाश कर रहे। जोगू रामन्ना और उसका दोनों बेटे आदिलाबाद के लिए एक सत्यानाश कर रहे हैं, सबको चूतिया बना के झूठा वादा करके एक रेशन कार्ड भी नहीं दिलवा रहे। 3-4 साल से लोग पेंशन के लिए वेटिंग कर रहे, उनको पेंशन नहीं दे रहे। डबल बेडरूम का वादा किया, वो वादा भी पूरा नहीं किया और 1 लाख का कर्ज माफी वादा किया, वो भी पूरा नहीं किया। विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप नहीं दे रहे, बहुत झूठा वादा करके 3,000 बेरोजगार भत्ता वादा किया, वो भी वादा पूरा नहीं किया। जोगू रामन नहीं है ये, इसका नाम है झूठा रामन्ना, निकम्मा रामन्ना, एक नंबर चोर है जो आदिलाबाद को सत्यानाश कर रहे हैं। जोगू रामन्ना और जोगू रामन्ना का दोनों बेटे आदिलाबाद में पूरा लोगों को चूतिया बना के एक घर भी आदिलाबाद में डबल बेडरूम एक घर भी नहीं बनाया, गांव में एक प्लॉट भी नहीं, गरीबों को नहीं दिया। मगर जोगू रामन्ना का छोटा बच्चा हैदराबाद में 30 करोड़ से घर बनाया। 30 करोड़ से घर बनाने का पैसा कैसे आया आपको जोगू रामन्ना, ये बताना चाहिए लोगों को, जवाब लोगों का सवाल को जवाब देना चाहिए। और हमारा युवा, हमारा माइनॉरिटी, हमारा एससी बीसी एसटी सब पिछड़े हुए लोग जोगू रामन्ना को चित्तू चित्तू हराने के लिए तैयार है। अभी आदिलाबाद में कांग्रेस पार्टी अगले आने 5 महीने में इलेक्शन चुनाव आ रहे हैं और चुनाव में आदिलाबाद में 40,000 मेजॉरिटी से कांग्रेस पार्टी जीतेगा, जीतेगा भाई जीतेगा, कांग्रेस पार्टी जीतेगा। मैं आदिलाबाद की जनता को एक ही मेरा विज्ञापन है, मेरा विनती है, आप जोगू रामन्ना को 4 बार मौका दिए, 4 बार एमएलए जिताए, मुझे कंदी श्रीनिवास रेड्डी को एक मौका दे दिए, सिर्फ एक मौका दे दीजिए, आदिलाबाद को डेवलपमेंट ऐसे 5 साल में करवा देंगे। हमारा युवाओं को एससी एसटी बीसी माइनॉरिटीयों का भलाई के लिए कांग्रेस पार्टी का हुकूमत आ रहा है, उसमें कंदी श्रीनिवास रेड्डी को एक मौका दीजिए,
एक चांस दीजिए आदिलाबाद का डेवलपमेंट, ऐसा करेंगे कि जो 15 साल में जोगुराम अन्ना नहीं कर पाए, हम 5 साल में वो डेवलपमेंट करके दिखाएंगे। एक भैंस चलाने वाले जोगुराम अन्ना को, दीपाईगुड़ा में भैंस चलाता था वो जोगुराम अन्ना, 12वीं क्लास भी फेल हो गया, 12वीं क्लास भी फेल होने वाला जोगुराम अन्ना को 4 बार मौका दिए। मेरे को कंदी श्रीनिवास रेड्डी, मैं इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हूँ, MBA मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन ग्रेजुएट हूँ, मास्टर ऑफ कंप्यूटर साइंस किया हूँ, मैं अमेरिका में काम किया, अमेरिका में पढ़ाई किया, 13 साल अमेरिका में कंपनी लगाया, नौकरी किया। मुझे 2 साल से आपका राजनीति में आके आदिलाबाद जनता को सेवा कर रहा हूँ। मैं आदिलाबाद जनता से एक ही विनती है, मुझे एक मौका दीजिए जोगुराम अन्ना को हरा के, कंदी श्रीनिवास रेड्डी को एक मौका दीजिए, आदिलाबाद का डेवलपमेंट हम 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 करेंगे, ऐसा डेवलपमेंट करेंगे, कांग्रेस पार्टी का मुख्यमंत्री बनेगा, आदिलाबाद का पूरा डेवलपमेंट कांग्रेस पार्टी सत्ता में आने के बाद करेंगे। और कांग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो में सभी लोगों को घर बनाने के लिए 5 लाख रुपए दे दिया जाएगा। जिन्हों लोग घर नहीं है, वो इंदिरामा घर जब कांग्रेस पार्टी सत्ता में था वो बनाया था, अब कांग्रेस पार्टी सत्ता में आएगा हम बनाएंगे, एक परिवार को 5 लाख रुपया देंगे और 4000 रुपए का पेंशन देगा कांग्रेस पार्टी हर एक आदमी को, दादा को 4000, दादी को 4000, दोनों को 8000 का पेंशन मिल जाएगा। तो आदिलाबाद की जनता, ये बात मेरा विनती है, 4000 रुपए पेंशन कांग्रेस पार्टी सत्ता में आने के बाद आपको पेंशन दिया जाएगा। और बेरोजगार भत्ता महीने में युवाओं जो पढ़े लिखे हैं उसको महीने के 4000 रुपए मिल जाएगा, वो 4000 रुपए से आप अगले पढ़ाई और हायर एजुकेशन कर सकते हैं आप। और कांग्रेस पार्टी आने के बाद किसान को 2 लाख का कर्ज माफी करेंगे हम, और किसानों को रईत बंधु 1 एकड़ को 15000 रईत बंधु मिलेगा, और सभी रईतों किसान कांग्रेस पार्टी का हाथ मजबूत कीजिए। और कांग्रेस पार्टी सत्ता में आने के बाद मुफ्त में 5 लाख तक इलाज कर सकते हैं हम, करवा देंगे। हार्ट पेशेंट है जिसका पैर टूट गया, जिसका हाथ टूट गया, हम 5 लाख तक मुफ्त आरोग्यश्री ऑपरेशंस करवा देंगे। और सबको गैस सिलेंडर अभी 1200 रुपए 1300 रुपए है, कांग्रेस पार्टी सत्ता में आने के बाद 500 रुपए में गैस सिलेंडर मिलेगा। और कांग्रेस पार्टी सत्ता में आने के बाद 18 वर्ष जो पूरे किए गए बालिका विद्यार्थियों को एक मुफ्त में इलेक्ट्रिक स्कूटी मिल जाएगा, मुफ्त में इलेक्ट्रिक स्कूटी, उससे कॉलेज को जा सकते हैं, पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। और उसके बाद कांग्रेस पार्टी आने के बाद जो विद्यार्थी पढ़ रहा है, बालिका और बाल विद्यार्थी, मेल एंड फीमेल लेडीज एंड जेंट्स को मुफ्त में कॉलेज फीस बना देंगे कांग्रेस पार्टी। कांग्रेस पार्टी आपका कॉलेज फीस पेमेंट करेगा, आपको मुफ्त में एजुकेशन कर सकते। तो कांग्रेस पार्टी गरीबों का पार्टी, कांग्रेस पार्टी का हाथ मजबूत करो, और कांग्रेस पार्टी को आपका वार्ड में, जहां आपका आपका अभिमानम नेता, आपका प्रियतम नेता सलीम भाई के नेतृत्व में, आपका सलीम भाई एक अच्छा लीडर है, उसका नेतृत्व में खुर्शीद नगर में और आदिलाबाद टाउन में और गांवों में भी, बेला मंडल, जैनत मंडल, आदिलाबाद रूरल मंडल, मावल मंडल में भी कांग्रेस पार्टी का हाथ मजबूत करना, कांग्रेस पार्टी को मजबूत करना, कांग्रेस पार्टी को सत्ता में लाना, आदिलाबाद में कांग्रेस पार्टी को जिताना आपका सबका काम है। एक एक कार्यकर्ता 100 घर को जाके बताना है कांग्रेस पार्टी सत्ता में आने के बाद क्या क्या मिलता है गरीबों को, SC ST BC माइनॉरिटी पिछड़े हुए लोगों को कांग्रेस पार्टी सत्ता में आने के बाद क्या मिलता है, आप वो हर एक घर को जाके, गड़पा गड़पा को जाके हम बता देना कि कांग्रेस पार्टी क्या करेगी, बता देंगे क्या आप? बिल्कुल बता देंगे, बहुत बढ़िया।
आपसे ये विनती करता हूँ और कांग्रेस पार्टी का घोषणा पत्र एक बार सब हम इधर घोषणा पत्र को ला लीजिए, पैम्पलेट्स और पॉकेट फोल्डर्स ला लीजिए, हम खुर्शीद नगर वार्ड नंबर 16 के कार्यकर्ता के सामने हमारा कांग्रेस पार्टी जो राहुल गांधी जी प्रियंका गांधी जी घोषणा है युवा डिक्लेरेशन में रायतू डिक्लेरेशन में किया वो इधर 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 कोई बात नहीं, एक एक पैम्पलेट दे सकते, एक कार्ड्स दे सकते, आओ इधर आओ भाई साहब, चलो सबको बांटो सबको बांटो सबको दे दो सबको वो बांटेगा, हाँ बांटो सबको बांटो भाई साहब, वो हिंदी में है और आपको सबको बांटो उसको दे दो वो बांट लेगा। ये मैनिफेस्टो में आपको 10 आप ये मैनिफेस्टो देखिए तो पहला आपको 5 लाख का घर पहला नंबर है, सेकंड नंबर है आपका दादा दादी को वो एक 5,000 दोनों को मिला के पेंशन, ये पुराना था अभी नया वाला आ रहा है, एक एक दादा को 4,000 विद्यार्थियों के लिए मुफ्त इलेक्ट्रिक स्कूटी, 15,000 के रैतु बंधु और काउल रैत के लिए भी 6 और 2 लाख का ऋण माफी, 7-12,000 उपाधि हामी कुलियों के लिए प्रति वर्ष 12,000 रुपए, 8 भूमिहीन किसानों को भी 5 लाख का किसान बीमा और 9 500 रुपए में सिलेंडर, 10 फीस रीइंबर्समेंट दिया जाएगा, सब 10 घोषणाएं आप घर घर जाके बता देना चाहिए, कोई भी आप खुर्शीद नगर में ही नहीं पूरा आदिलाबाद टाउन में जैनक मंडल में मावला मंडल में रूरल मंडल में बेला मंडल में आप जाके हमारा घोषणा है जनता को बताना चाहिए, बताएंगे क्या आप बताएंगे क्या? बहुत बढ़िया, आपको देख के मुझे बहुत बहुत खुशी हुई, ये बात आपको बताते हुए मैं आपसे विदा लेता हूँ, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, आदाब, सलाम अलैकुम, नमस्ते, धन्यवाद, शुक्रिया सलीम भाई। सब जो रामन कराने को